अभी मेरा हो गया पचका, मैं बैठा हूँ घर के बाहर। मॉम घर पे ही नहीं है, सारा सामान लेके हम बैठे घर के बाहर, वेट कर रहे हैं मॉम की अभी। Hello guys, my name is Divyadeep Sharma. Welcome to my YouTube channel. So this is my first vlogging video, lifestyle vlogging video. इससे पहले मैं चैनल पे टेक एंड बाइक रिलेटेड वीडियोस डालता था. So this is my first vlogging video and today I am traveling to Delhi with my father by train. So आज सारी जर्नी कैप्चर करते हैं और आपको कुछ ब्यूटीफुल से शॉट्स दिखाऊंगा साथ में. अभी तो जस्ट वेटिंग फॉर माई कैब एंड कैब वाले भाई साहब आर लेट. पूरे ट्रेन मिस करने के चांसेस हो रहे हैं. So I have finally reached to station right now और थोड़ा सेफर साइड रह गया. क्या ट्रेन 10 मिनट्स लेट चल रही है अभी. वाह मोदी जी वाह, सफाई तो बहुत होगी. सो दिस इज़ द लुधियाना रेलवे स्टेशन. बहुत ज़्यादा क्लीन हो गया अभी ये वाला. पहले तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गंद होता था. सो नाउ जो डस्टबिन आ है बहुत साफ़ हो गया. इतना भाग के आया हूँ कि बहुत ज़्यादा पसीना आ गया अभी. बट स्टिल ऑन टाइम एंड ट्रेन भी अराउंड 10 मिनट्स लेट है. सो सेफ है, एटलीस्ट मिस नहीं की ट्रेन. सो फाइनली अभी आके ट्रेन रुकी है अम्बाला स्टेशन पे. I'm at अम्बाला स्टेशन राइट नाउ. कुछ खाने को ही नहीं है यहाँ पे. बड़े अच्छे पूरी चने मिलते थे यहाँ पे और कुलचे चने. अब तो वो भी बड़े बेकार हो गया. अभी खाया मैंने थोड़ा सा. द टेस्ट वॉज वर्स्ट लिटरली. बाकी अच्छा सारा कुछ क्लीन है. फाइनली वी हैव रीच दिल्ली. अब यहाँ से पकड़ेंगे मेट्रो के बाद ऊबर, फिर पहुँचेंगे घर पे. थोड़ा थक गए आज ट्रैवल पे. एंड फाइनली आफ्टर 6 आवर्स ऑफ ट्रैवल फाइनली घर पे आ गए हैं. फटाफट ऊपर जाते हैं, फ्रेश होते हैं एंड आज बहुत ज़्यादा काम है. अभी मेरा हो गया पचका, मैं बैठा हूँ घर के बाहर. मॉम घर पे ही नहीं है, सारा सामान लेके हम बैठे घर के बाहर, वेट कर रहे हैं मॉम की अभी. फाइनली घर आया. उसके बाद इतना ज़्यादा टायर्ड था कि बस आके सो गया. जितने सारे काम थे एवरीथिंग इज़ लाइक पेंडिंग नाउ. और बस अभी इट्स ऑलमोस्ट 7 PM एंड कोई कहीं जाने का फ़ायदा है नहीं. जस्ट चेक आउट द व्यू फ्रॉम 9th floor.
सो आज का व्लॉग मैं यहीं ख़त्म करता हूँ. इफ़ यू लाइक दिस वीडियो so please hit the like button and subscribe to my channel if you are new, which I'm really sure you are. So मैं ऐसे डेली व्लॉग्स डालते रहूँगा. अब प्लीज़ सब्सक्राइब करो चैनल. थैंक यू. थैंक्स फॉर वॉचिंग. हैव अ नाइस डे.